हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सभी। आई होप यू आर वेल एंड गुड। सो एक नई वीडियो के साथ मैं आ चुका हूँ। टेन टेन आपके सामने ही है। जो मैंने याद होगा, मैंने कुछ पहले भी स्पीकर्स के वीडियो बनाए थे। काफ़ी टाइम हो गया, 2-3-4 महीने हो गए, ठीक है। लेकिन ये जो है उसी में मैंने इसको अपग्रेड किया है और बहुत ही मस्त स्पीकर है। चलिए मैं इसके बारे में बताता हूँ आपको। सबसे पहले मैंने यहाँ पे जो आप सामने देख रहे हो, ये है 3 वाट 4 ओम का स्पीकर, जो कि मेरे को पेयर में 2 मिले थे 120 रुपये के, यानी का एक स्पीकर मिला था मेरे को। मैंने एक ही इस्तेमाल किया, ठीक है। यहाँ पे है 4 LEDs। इन LEDs का क्या काम है, चलिए मैं आपको बताता हूँ। अब इसके अंदर मैंने यहाँ पे यूज़ किया है, एक मिनट दोस्तों जूम कर लूँ ज़रा। मैंने यहाँ पे यूज़ किया है यही वाला बोर्ड। याद होगा मैंने एक वीडियो बनाई थी अभी, एक में मैंने इसके बारे में बताया था। यहाँ पे मैंने यूज़ किया है PAM 8403 का एम्पलीफायर बोर्ड। यहाँ पे यूज़ किया है ब्लूटूथ चिप का, जो कि मेरे को 45 रुपीज़ की मिली है लोकल मार्केट से, ठीक है। यहाँ पे मैंने इसको कनेक्शंस कर दिए हैं, ठीक है। फिर मैंने ये जो ये वाला वायर है ग्रीन और ब्लू कलर का, ये है स्पीकर का वायर, ठीक है। यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है 4 ओम 3 वाट। और जो LEDs लगी हुई हैं आपकी, ये 4, ये म्यूज़िक के साथ रिएक्ट करेंगी, ठीक है। जो कि मैंने लगाया है, ये 2 चैनल का होता है, जिसमें एक चैनल में मैंने लेफ़्ट का यूज़ किया है स्पीकर में और राइट का यूज़ किया LEDs में। यहाँ पे आप ऐसे यूज़ कर सकते हो इसको, ठीक है। इसी के साथ रिएक्ट करेंगी, ठीक है। और इसके बाद मैंने यहाँ पे एक स्विच का इस्तेमाल किया, SPST स्विच का ऑन ऑफ, ऐसे आप ऑन ऑफ कर सकते हो। सप्लाई के लिए मैंने यहाँ पे यूज़ किया है ऑडियो वीडियो का फीमेल, ठीक है। 5 वोल्ट DC इनपुट देंगे हम चार्जर से। कनेक्शंस का एक वायर आपका सीधा गया है, जो कि है हमारा नेगेटिव, वो सीधा इस प्लेट में गया है, ठीक है। ये इसी के साथ इसमें चला गया, इसमें भी जाएगा पावर, इसमें भी। एक वायर हमारे गया सीधा स्विच में, और एक फिर दूसरा पॉइंट है एक स्विच में, और सीधा वायर गया हमारा रेड पॉइंट में। तो हम इसे डायरेक्ट अपने पावर से, ठीक है, अडेप्टर से चला के दिखाता हूँ। तो चलिए बने रहिए इस वीडियो पर। तो फ्रेंड्स मैं इसको करने जा रहा हूँ ऑन। तो आपके सामने हो चुका है ऑन, अभी देखना कनेक्ट भी हो जाएगा। हो चुका है कनेक्ट। सो मैं आपको कोई सॉन्ग नहीं चला के दिखा सकता, इसके लिए मैं बहुत बहुत सॉरी कहूँगा, क्योंकि कॉपीराइट का इशू आ जाएगा, ठीक है दोस्तों। तो मैं आपको कोई NCS का म्यूज़िक चला के दिखाता हूँ जिसमें नो कॉपीराइट है, ठीक है दोस्तों। बने रहिए वीडियो पे। सो गाइस कैसी लगी ये वीडियो। आई होप
आपको वीडियो बहुत पसंद आई होगी दोस्तों। तो ये था मेरा एक आइडिया मैंने क्रिएट किया यार, ठीक है। अगर अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना और चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब कर देना यार। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू एंड वेरी मच दोस्तों।